दोस्तों आज मैं आपको गुर्जर डेयरी फार्म जो कि नया शहर पंजाब में स्थित है उनके कुछ पशु दिखाने जा रहा हूं। दोस्तों इनके पशु बहुत ही अच्छे हैं। दोस्तों इनके पास 4 मुर्रा नस्ल की जोटियां हैं जो आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। बहुत ही अच्छी जोटियां हैं। दोस्तों जो पहले नंबर वाली जोटी है ये दूसरे ब्यात में ब्याएगी। दोस्तों बहुत ही अच्छी जोड़ी है। पहले ब्यात में इसने 16 लीटर दूध दिया है। बहुत ही अच्छी बबले है। ये दूसरे ब्यात की जोड़ी है। दोस्तों इसने 17 किलो दूसरे ब्यात में दिया है। अब यह ड्राई है। दोस्तों बहुत ही अच्छी जोड़ी है। दोस्तों यह तीसरे ब्यात की जोड़ी है। यह 22 प्लस की जोड़ी है। बहुत ही अच्छी है। दोस्तों यह मुर्रा नस्ल शूरवीर जो कि बहुत ही अच्छा उसकी कटड़ी है।